नमस्कार दोस्तों और हेल्थ डॉक्टर में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, यदि आपको भी बार बार खांसी आ रही है और आप परेशान हो रहे हैं तो आज हम आपको डार्क चॉकलेट से इसका समाधान बताते हैं कि बार बार खांसी को डार्क चॉकलेट से कैसे ठीक किया जा सकता है। सर्दियों में खांसी एक आम समस्या मानी जाती है। सर्द हवाएं गला खराब कर देती है, साथ ही खांसी और जुकाम होना आम बात होती है। इससे बचने के लिए तरह तरह के उपाय भी किए जाते हैं। कई तरह के घरेलू नुस्खे भी अपनाए जाते हैं, लेकिन कई बार घर में आयुर्वेदिक तरीके से बने उपचार या फिर घर के मसालों से तैयार उपाय स्वाद में बेहद खराब होते हैं। ऐसे में हम आपको कुछ ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जो स्वाद में बेहद मजेदार तो होता है, साथ ही खांसी में भी झट से आराम दे देता है। दोस्तों, डार्क चॉकलेट में छिपा हुआ है खांसी का इलाज। कई शोध सामने आए हैं जिसमें दावा किया गया है कि चॉकलेट खाने से खांसी की समस्या दूर हो जाती है। यूनिवर्सिटी ऑफ हल कार्डियोवैस्कुलर और रेस्पिरेटरी विभाग के प्रमुख प्रोफेसर ने बताया कि उनकी टीम ने एक शोध किया और पाया कि खांसी होने पर अगर डार्क चॉकलेट खाई जाए तो ये बाकी दवाओं से जल्दी आराम देता है, साथ ही मुंह का टेस्ट भी अच्छा कर देता है। कहा जाता है कि चॉकलेट में मौजूद कोकोआ 2 दिन के अंदर ही खांसी को दूर करता है। शोध बताता है कि कोकोआ में एल्कलाइड पाया जाता है जो कोडीन की तरह ही असरदार होता है। कोडीन बाजार में मिलने वाली खांसी की दवाओं और सिरप में पाया जाता है। खांसी के समय पी जाने वाली सिरप से गले के अंदर एक तरह की परत जम जाती है जो इन्फेक्शन से बचाती है। चॉकलेट भी कुछ इस तरह से काम करती है। डार्क चॉकलेट खाने से गले में और मोटी परत जमती है जो जल्दी फायदा पहुंचाती है। तो फिर देर किस बात की? यदि किसी को खांसी आ रही है और वह नहीं जा रही तो आप उसको एक बार डार्क चॉकलेट जरूर खिला के देखें, इससे उसकी खांसी ठीक हो सकती है। हमें उम्मीद है कि आज की जानकारी आपको काफी पसंद आई होगी। यदि आज की जानकारी आपको पसंद आए तो आप इसको अधिक से अधिक लाइक और शेयर करना ना भूलें और इसी प्रकार की वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।